तो कैसे हो आप लोग। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी चीज सुनाने जा रहा हूँ जो मुझको पता है आपके समझ में नहीं आएगा, लेकिन हाँ बिना देखे याद की हुई चीज सुनाऊंगा। तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा प्लीज। हाथ जोड़ के विनम्र विनती है आपसे हमारी, ठीक। तो सुनो। पुरंदर के पत्थरों में हर हर की गूंज थी, अग्नि संबर से मेघ भगवी हर बूंद थी। सई माँ के पेट माँ भवानी का सूत्र था, चंचल प्रचंड मानो मन का वो रुद्र था। बिजली कड़की मेघ बर से मरहठों के नेत्र तर से देखने शिव शंकर का रौद्र रूप। नेत्र भर के हिंदवी के गर्भ में एक चिंगारी सुलग चुकी, किले के एक दालन से किलकारी गूंज उठी। शेरनी की कोख से एक बालक ने जन्म लिया, शिव जी ने खुद का अंश वसुधा को भेंट दिया। हर घर में उत्सव, हर पत्थरों में उत्सव, हर पर्वत पर उत्सव, सर्वत्र उत्सव। सबसे पहले साया उस पे आदि शक्ति का पड़ा, सामने एक तेजस्वी शक्ति पीठ था खड़ा। जैसे खड़ी माँ काली, पैरों में संसार लिए खड़ी खुद जगदम्बा, जीजाव का अवतार लिए। फतवा गब गब होते चुका शिवाजी राजे तक था, पुत्र रत्न देखे बिन बाप कैसे रह सकता है। ऐसा कोई शस्त्र नहीं जो घाव कमल समझ सके, ऐसा कोई शास्त्र नहीं जो बाप का दिल समझ सके। बारिश बन के राज निकले हिंद वृक्ष पर्ण की ओर, जैसे निकले सूर्य देव रथ पे बैठ कर्ण की ओर। अपना ही अंश देख आंखें वैसे कर रहे, खुद का प्रतिबिंब राज हाथों में देख रहे। तेजस्वी मुखमंडल माथे पे शिवगंध डोले, घुंघराले बाल जैसे जटावय भुजंग खेले। विधि का विधान कहने हर भट को बुला लाया, मंगल शनि बृहस्पति वे ग्रह सारे लेके आया। एक एक ग्रह रखा कुंडली में कर विचार, हर भट के मुख से निकली वाणी कुछ इस प्रकार। रौद्र रूप प्रलयकारी नीलकंठ जटाधारी, ऐसा रत्न उपजा है खुद मनुज के बेस में। ऐसा कोई साध्य नहीं भूत या भविष्य में, मृत्यु से जिसको भय नहीं, मृत्यु से पहले क्षय नहीं। किंतु पुराणों के रुद्र जैसी आपदा है आन पड़ी, बालक की कुंडली में ग्रहों की है जंग छिड़ी। ऐसे फंसा रुद्र उनसे जो कि उनके थे करीब, रुद्र बन के जना है तो रुद्र सा ही है नसीब। यानी नियति के खेल से शिवनंदन अनजान था, दुनिया से दूर बाल शंभु नादान था। सूर था वो वीर था, अखंड था प्रचंड था, जिस मनुज की वीरता पे देवों को घमंड था। उसी वीर गौरव को कपट का ग्रहण लगा, अपनों से था धोखा उसको जो कि तब वहम लगा। समझ आने तक का भी ना नियति ने वक्त दिया, असमंजस बालक से माँ का दूध छीन लिया। मान की संघर्ष कभी किसी से टला नहीं, पर छीना दूध तब जब उसने माँ तक बोला नहीं। तब प्रांत के एक कुनबिन को माँ साहब ने याद किया, एक राजा का वंश किसी प्रजागढ़ को सौंप दिया। यूं ही नहीं कहता कोई राष्ट्र की माता उन्हें, था राष्ट्र का सम्मान करना बखूबी आता उन्हें। धन्य माँ राधाओ जिसने बच्चे को स्तनपान दिया, जो रानियों से ना हुआ उस तख्त का सम्मान किया। तंत्र मंत्र आयुर्वेद कहीं न बचा कुछ विशेष, सारे वेद किए पेश सर न था कोई विशेष। बीमार पड़ी माँ का हाथ हाथ से फिसल रहा, मुरझ रहा था फूल वो जो अभी अभी खिल रहा। सफर की शुरुआत में ही सईमा ने प्राण त्यागे, जल रहा था फूल उसमें जल रही चिता आगे। तभी बढ़ रहे सुराज्य को किसी कुफ्र की नजर लगी, पुरंदर के खातिर कई किलों पर मुहर लगी। राजे के जुबा पे फिर भी मिर्जा को संदेह था, जिस जुबा के खातिर वीरों ने त्यागा अपना देह था। तब उसने अपनी कोख में कोहिनूर अमानत रखा, 6 साल के संभाजी को बतौर जमानत रखा। आयु से वीरता का मोल कोई कैसे ही कर पाएगा, खुद राजे को यकीन था ये तो न घबराएगा। बढ़ रही आयु के साथ समझदारी बढ़ रही, धार इस कटार को अब धीरे धीरे चढ़ रही। राजे के नाम फतवा कोई आगरे से आया था, सालगिरह के मौके पे तहजीब सा वो लाया था। वो सालगिरह का न्योता था या था कोई छिपा फरेब, क्योंकि अंत में लिखा था कुछ आलम का औरंगजेब। हाँ यही एक नाम सुन के कांपती हर सल्तनत, यही था जो नाम पहुंचा हिंदवी के दर तलक। हाँ इसी ने तोड़े थे मंदिर कई कई शिखर, नादान था जो तोड़े रहा उसी खुदा का दूजा घर। पर आया
शेर हिंद शिवा आया, साथ अपना छावा लाया। इंशाअल्लाह नूर देख, बगवे का सुरूर देख, दिल्ली के उस तख्त को चीरती वो नजर देख, सुरमे को जलाने वाली आंखों का कहर देख। देख आंखें फाड़ देख, देख पलके तू झाड़ देख, बादशाह का रास देखा, सबसे बड़ा पहाड़ देख। पर मौका परस्त बादशाह की अकल बड़ी कमाल चली, कटेगा सिवा पर झुकेगा नहीं, ये सोचकर एक चाल चली। रिवाजे दरबार कहकर झुकने का एक हुक्म उठा, ललचा रहा शिकार देख, बंदे शेर का सबर छूटा। क्रोधित राजे तख्त दिल्ली को पीठ दिखाकर चल पड़े, संतृप्त पिता को रोकने खातिर नन्हे शंभू दौड़ पड़े। बदतमीजी की सजा सुनाकर पिता पुत्र को कैद किया, आगे से न हो सका तो पीठ में खंजर घोंप दिया। कैद हुए राजे बेशक, पर सोच तो आजाद वही, और उनकी सोच को कैद करे वो जंजीर कहीं मौजूद नहीं। मुगल जादों का पहरा तोड़ परिंदे कब के उड़ गए, सालगिरह का तोहफा कहकर कुछ पंख अपने छोड़ गए। निकल चुके थे कैद से पर जान अभी ना छूटी थी, खुद की इंसानी सूरत थी जो औरंगजेब से रूठी थी। पकड़ लो जिंदा या मुर्दा का, फरबच कर ना जाने पाए, सर कलम कर दो खुद के घर, खाली हाथ लौट कर आए। बैरागी का बेस पहन मथुरा में दोनों जा पहुंचे, बाल कृष्ण को साथ लिए वसुदेव गोकुल आ पहुंचे। नन्हे शंभू की पीड़ा देख राजे ने मन में ठान लिया, आगे से आता संकट उन्होंने पहले से ही जान लिया। दौड़ रहे वो नन्हे पैर मथुरा में ही रुक गए, आगे दौड़ते राजे मुड़ मुड़ संभाजी को देख रहे। क्षत्रियों का शिरोमणि किसी ब्राह्मण के घर पल रहा, नियति के रचे विपरीत दिशा में समय का पहिया चल रहा। व्याकुल हो रहे बाप ने एक और पत्थर दिल पे रख लिया, जीवित रखने बस बाल शंभू को मृत्यु घोषित कर दिया। वो सब कुछ नियति कर रही जो जो नियति से साध्य हुआ, मथुरा में जीवित संभाजी का राजगढ़ पर श्राद्ध हुआ। पर वो रौद्र ही क्या जो हर रोज मृत्यु से ना आकर भिड़ जाए, रौद्र वही जिस देख मृत्यु खुद पंछी बनकर उड़ जाए। ब्राह्मण के घर पलते शंभू ब्राह्मण की बोली सीख रहे, शस्त्रधारी को शास्त्र सीखते अचंभित ब्राह्मण देख रहे। भाषाओं में राज विराज, संस्कृत में दीक्षा शुरू हुई, भविष्य के एक राज्य कवि की मथुरा में शिक्षा शुरू हुई। लौटे शंभू मथुरा से घर पर, वो शंभू अब नादान न थे, अच्छे बुरे के भेद को भली बात से जान रहे। तख्त के उनके माला का पहाड़ाव पहला ढल चुका, आयु तक कैसे राज रहा चलो जैसे भी संभल चुका। शस्त्रों की एवं शास्त्रों की रीति रिवाज, वस्त्रों की कटार ढाल, अस्त्रचाल भाला तीर गदा विशाल, एक एक करके राजे अदब सारी वो सिखा रहे। हर एक चुनौती को आके शंभू राजे दिखा रहे। देख यू दोनों को साथ तख्त दिल्ली काप रहा, भगवे का साम्राज्य अपनी बढ़ती सीमा नाप रहा। ऐसे हो शिकारी तो शिकार लड़खड़ाएगा, देख साथ इन्हें हर एक रिपू डगमगाएगा। निसंदेह शंभू तख्ते हिंद को चलाएगा, शेर का छावा है वो शेर ही कहलाएगा। उत्तर से आए गागा भट्ट ने सभी के दिल की बात कही, वो बात सुनकर सबने माना इससे बड़ी सौगात नहीं। सकल गुण मंडित सिया विराजित राजा का दे दो छत्र हमें, दे दो एक सिंहासन हक का जिस पर युगों तक नेत्र थमे। ओ ब्राह्मण के राजा तुम, हरिजन हरिजन के राजा तुम, अंबर से लेकर धरनी तक, वायु से लेकर अवनी तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक, तुम ही भूपति तुम ही बुद्ध हो, तुम ही सुमति तुम ही शुद्ध हो। हिंदू धर्म के सौर्य शिखर पर हमें आपका नाम चाहिए, साधु संत के इस धरती को पुरुषोत्तम श्री राम चाहिए। ढोल नगाड़े मंत्र जाप से रायगढ़ था गूंज रहा, अंबर में तपता सूरज वो था गर्व से आंखें मूंद रहा। विराजे जिसके हिंद भूपति उस सिंहासन के भाग खुले, छत्रपति को देख सभी के हर्ष विलासित शीश डोले। उसी एक सज आसन पर खुद संभाजी विराजे थे, वो शंभू अब शंभू न केवल युवराज संभाजी राजे थे। अदब भरे युवराज को एक छुपी नजर थी देख रही, वही नजर जो बस नजरों से पुष्प पंखुड़ी फेंक रही। देख रही थी ऐसे जैसे राधा देखे गिरिधर को, जैसे देखे पार्वती मैया अपने ही शिव शंकर को। यशोमाई की पवित्र आंखें शंभुराज पर जकड़ गई, पति प्रेम की अमृत वर्षा वह नेत्रों से ही पकड़ रही। सिया विराजित पुत्र देख दो भाव का आंखें बह रही, हर्षित गर्भित नजरों से जी जाऊ थी कुछ कह रही। किंतु युवराज बन चुके शंभू को देख एक रूह थी जो जल रही, जले जैसे जंगल की आग हर एक जीव निगल रही। पुत्र मोह के अंधकार बस सौतेला शंभू दफन हुआ, महारानी सोयरा का आंचल शंभू खातिर कफन हुआ। रुद्र की दूजी अग्नि परीक्षा इसी मोड़ से शुरू हुई, कील कटो के इस पन्ने से हुई कथा एक शुरू नहीं। तो भाई अगर समझ में आया होगा तो लाइक तो बनता है यार दोस्त। हाँ, जय राम।